हाँ बिल्कुल गुरु जी बिल्कुल। गेंद फेंके उस टाइम पे कमेंटेटर प्लीज रुक जाइए। अगली बॉल ने मना किया। अशोक को भली बात पता है कि 97 पे रन आउट हुआ हूँ, कल किसी भी प्रकार का रेस करेंगे नहीं। कल बिल्कुल ये देखा गया था कि अशोक के लिए इंडिविजुअल स्कोर ज्यादा मैटर करता है। विष्णु धीरे कदमों से एम्पायर को क्रॉस किया, उनकी ये बॉल स्टंप वाली लाइन से नीचे रहती हुई बिल्कुल बहुत अच्छी लेग हिट कर रहे हैं अभी तक के बॉल होने वाला है। दोनों ही टीमें जानी पहचानी टीमें है रंधरावा कमेटी के लिए। बॉल एक बार को विष्णु बिल्कुल एक सफलता मिलती। विकेट विष्णु ने बहुत ही खतरनाक स्पेल डाला अपना पहला। अभी अशोक तैयार है संजय की बॉल का सामना करने के लिए। फुलटॉस बॉल खाता खुल जाएगा टीम का, बिल्कुल खाता खुल जाएगा टीम का। और ये मिसफील्डिंग हुई है दिनेश, दूसरे देखने को मिलेगा। थोड़ा सा हावी खड़ा टीम है लेकिन धीरे धीरे अभी तक ये दोनों छोटे से ने चटा दिया कि एक बैटिंग शॉट है, एक प्रॉपर बैटिंग शॉट। और इसको फिर से मिड विकेट के ऊपर से मारने का प्रयास किया गया था, मिड विकेट के ऊपर से मारने का प्रयास किया था बीट होते हुए। इसी प्रकार का शॉट खेलकर बिल्कुल तैयार है। 3 बॉलों पर 8 रन बनाकर संजय ने एम्पायर को क्रॉस किया, उनकी ये बॉल ये बिल्कुल रुक गई। बिल्कुल एम्पायर के इशारे की प्रतीक्षा, बल्लेबाज वाइड के लिए कह रहे हैं और एम्पायर ने वाइड का इशारा भी दिया है। बिल्कुल वाइड बॉल है, ये शायद पहला एक्स्ट्रा रन है खड़ा का। बिल्कुल शायद नटू गेंदबाजी करते कहा कि बहुत ही कम चांस मिलेगा जिसमें एक्स्ट्रा रन मिलेंगे। संजय एम्पायर को क्रॉस किया और ये बिल्कुल चांस हो सकता है। शायद अशोक ने लास्ट मोमेंट में मना नहीं किया होता तो एक फाइनल रूट दे दूंगा अभी। बिल्कुल अशोक के लिए विकेट को हिट करने का प्रयास किया जा रहा है। तो पता है कि यहाँ पे थोड़ा तो प्रेशर इसमें कोई शक नहीं है। हम जैसा चाहते थे वैसा ही फाइनल का नजारा देखने को मिल रहा है। चारों तरफ दर्शक भरे हुए हैं, अशोक तैयार है, बहुत अच्छे से खेला है डिफेंस करते हुए। बिल्कुल अशोक पहली बात ही जानते में किस प्रकार की बैटिंग करनी है। अशोक से बढ़िया इस सिचुएशन को कोई नहीं बात करता है। बिल्कुल बहुत अच्छी सोच के साथ आगे बढ़ते हुए कटोरा टीम 3 विकेट जाने के बाद अपने आप को संभालते हुए बिल्कुल बहुत होकर जरूर लगे हैं। हौसला भी बढ़ा एक बार विष्णु एम्पायर को क्रॉस किया और इसको लगता है हो सकता था, बिल्कुल रिस्की रन हो सकता था। एक बार में बॉल हाथ में आई हुई तो चिकल चिकल की आवाज आ रही है आपके पास से, थोड़ा माइक को दूर रखिए। सुधार बाबू छोड़ जाए काट लिया तो होना काय करो तो आधा धारा आधा हमारा ही अभी जिस तरीके से फील्डिंग सेट करी हुई सीलक में ये गेंद बहुत अच्छी गेंद थी, ड्राइव करने का प्रयास था, स्वीप करने का प्रयास था बिना किसी रन के गेंद के थर्मन की दिशा में। और घोषणा 1100 रुपए का सहयोग गिरधारी लाल जी जो हमारे बीच बेशक नहीं है लेकिन उनके छोटे भाई महेंद्र मीना एसएससी में जॉब करते हैं आए, उन्होंने घोषणा करके बताइए कमेटी को कटोरा मैच जीत तो 1100 रुपए का सहयोग। और ये फिर से चांस मिलेगा, ये बिल्कुल देखना चाहिए इनको, बिल्कुल बहुत ही शानदार बॉल और